हेलो फ्रेंड, आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बीप प्रॉब्लम के बारे में। अगर कंप्यूटर लैपटॉप में किसी भी टाइप की अगर कोई बीप आता है तो उस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करेंगे। वीडियो चालू करने से पहले जो है, स्टार्ट करने से पहले जो है, अगर आपको किसी भी टाइप का अगर पीसीबी डिजाइन करवाना है या पीसीबी अगर आपको चाहिए, ठीक है, तो आप जो है PCBWay.com पे जाके, ठीक है, आप जो है कोई भी पीसीबी ऑर्डर कर सकते हैं। और इस समय जो है अभी डिस्काउंट चल रहा है कि अगर नया यूजर मतलब अगर नया अकाउंट आप अगर इस पर बनाते हैं तो $5 आपको फ्री मिलेगा, $5 फ्री मिलेगा। 5 गेट बोनस जो है इस पे आपको फ्री मिलेगा। तो इस पे मैं पूरे विस्तार से वीडियो एक एक करके बनाऊंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक के बारे में। उससे पहले कि अगर किसी भी टाइप का अगर डिजाइन या किसी भी टाइप का अगर पीसीबी चाहिए तो आप यहाँ पे जाके विजिट कर सकते हैं। और यहाँ पे चैट का भी ऑप्शन जो है, यहाँ पे जो है हेल्प भी ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर कंप्यूटर ऑन करते समय बीप आता है, वो सिंगल बीप हो, डबल बीप हो, ट्रिपल बीप हो या कॉन्टिन्यूटी बीप अगर आता है तो उस कंडीशन में कंप्यूटर में डिस्प्ले नहीं आता है, ठीक है। तो उस कंडीशन में हमें क्या क्या कौन कौन से कंपोनेंट को चेक करना होगा, ठीक है। अगर किसी भी कंप्यूटर लैपटॉप में अगर बीप की प्रॉब्लम आता है, ठीक है, तो उस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, तो मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि जो है बीप की प्रॉब्लम अगर कंटिन्यूटी बीप आता है या 2 या 3 या 4 बीप आता है तो हमें क्या चेक करना होगा और किसको चेक करके मतलब उसको रिपेयर करना होगा या चेंज करना होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बीप आता है तो उसका क्या रीजन होता है, ठीक है। तो अगर किसी भी कंप्यूटर को ऑन करते समय, ऑन करने के बाद अगर वो सिंगल बीप करता है तो इसका मतलब है कि आपके बोर्ड के अंदर डिस्प्ले आ रहा है, मतलब कंप्यूटर आपका बिल्कुल ओके है, ठीक है। और फिर भी अगर मॉनिटर पे स्क्रीन पे कोई भी डिस्प्ले नहीं दिखा रहा है तो वो आपके मॉनिटर की प्रॉब्लम है या VGA केबल की प्रॉब्लम है, ठीक है। मॉनिटर या VGA केबल को लूज के लिए चेक कीजिए, ठीक है। अगर सिंगल बीप आता है तो, अगर सिंगल बीप के अलावा, ठीक है, डबल बीप, ट्रिपल बीप, 4 बार बीप या कंटिन्यूटी अगर बीप आता है तो हर एक कंप्यूटर मतलब जो कंपनी बनाती है कंप्यूटर, चाहे एसर हो, इंटेल हो, IBM हो, लेनोवा हो, सबका कोडिंग जो बीप का होता है वो अलग अलग होता है, ठीक है। तो मैं आपको सिंपल बताऊंगा कि अगर जो है 2 से ज़्यादा अगर कंटिन्यूटी बीप आता है तो उस कंडीशन में क्या होगा कि डिस्प्ले आपके कंप्यूटर में नहीं आएगा, नो डिस्प्ले की प्रॉब्लम होगा। तो सबसे पहले अगर बीप आता है तो हमें क्या चेक करना होगा, ठीक है। बीप मतलब जो है आप अगर मदरबोर्ड में अगर देखेंगे तो बजर लगा होता है, बजर जैसे इस टाइप के जो है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। किसी बोर्ड में आपको मिलेगा, किसी बोर्ड में नहीं भी लगा होता है, ठीक है। वो अलग से भी आप लगा सकते हैं। इस टाइप का ये जो कनेक्टर है आप देख सकते हैं, किसी बोर्ड में आपने देखा होगा भी, एक्सटर्नल जो है अलग से भी लगा सकते हैं, जो है जंपर जो वायर होता है कनेक्टर, इस टाइप के कनेक्टर में जो है इसको लगा सकते हैं। वहाँ पे स्पीकर का ऑप्शन लिखा होता है, 4 पिन का कनेक्टर होता है, उसमें डायरेक्टली ये लगा सकते हैं। अगर सिंगल बीप आएगा तो आपका डिस्प्ले आ रहा है, और सिंगल के अलावा अगर कंटिन्यूटी बीप आ रहा है तो हमें क्या क्या चेक करना होगा। फर्स्टली जो है सबसे पहले जो प्रॉब्लम आता है, जैसे कि अगर कंटिन्यूटी बीप आता है जिसमें 90% जो प्रॉब्लम होता है वो रैम की प्रॉब्लम को यूज होता है। रैम प्रॉपर इसमें नहीं लगा होगा, रैम स्लॉट के अंदर रैम नहीं लगा होता है, उसके वजह से बीप करता है, ठीक है। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, ठीक है, तो इस वीडियो को पूरा शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए, आपको प्रॉपर जो है प्रॉपर समझ में आएगा, ठीक है। तो जो है अगर रैम की बात करें, अगर रैम नहीं लगा होगा, ठीक है, ये रैम प्रॉपर सही से नहीं लगा होगा या रैम खराब होगा जिसकी वजह से आपके बीप आएगा, ठीक है। अगर फिर भी जो है हमने रैम को निकाल के दूसरा लगाया, रैम जो दूसरे बोर्ड से हमने मतलब जो है एकदम कंफर्म करके, मतलब दूसरा बोर्ड में से हम अगर रैम निकाल के लगाते हैं और उसमें भी डिस्प्ले नहीं आता, कंटिन्यूटी बीप आता है, तो हमें क्या करना होगा। तो रैम के पास में जो रजिस्टर लगे होते हैं, छोटे छोटे जो रजिस्टर है, रजिस्टर मैंने वीडियो बना रखा है, तो इसके आसपास जो रजिस्टर लगे होते हैं ना, वो रजिस्टर भी अगर लीकेज हो जाता है, ठीक है, या ओपन हो जाता है तो वो रजिस्टर ओपन होने की वजह से भी ये कंटिन्यूटी बीप आएगा, तो वो आपको देखना है। अगर रैम से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है और फिर भी कंटिन्यूटी बीप आ रहा है तो बीप आने का रीजन जो होता है वो प्रोसेसर के वजह से भी होता है।
प्रोसेसर के वजह से भी होता है, ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत सारे बोर्ड में ऐसे देखा है, जैसे कि अगर बात करें डेल के या एचपी के जो ब्रांडेड बोर्ड होते हैं उसमें ज़्यादातर कंप्यूटर के जो बोर्ड है उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है कि अगर आपका प्रोसेसर जैसे कि i3 का प्रोसेसर है, ठीक है, और आपने i5 लगा रखा है इसमें, तो उस कंडीशन में क्या करेगा, ये बीप करेगा, कॉन्टिन्यूटी बीप करेगा, ठीक है, या 2-3 बार बीप करके ऑफ हो जाएगा, ठीक है। और अगर ये प्रॉपर जो है इसका प्रोसेसर निकाल के i3 का ही लगाते हैं तो डिस्प्ले आ जाएगा। तो प्रोसेसर भी आपको कंफर्म करना है कि जो है अगर बीप आ रहा है तो प्रोसेसर उसी का प्रोसेसर है कि या हम अलग से एक्सटर्नल कोई दूसरा प्रोसेसर हम लगा रखें। अब हम कंफर्म कैसे करेंगे कि इस बोर्ड में जो है कौन सा प्रोसेसर लगेगा, तो सबसे सिंपल तरीका है कि इस बोर्ड का जो मॉडल नंबर है ना, वो अगर गूगल पे आप सर्च करेंगे और स्पेसिफिकेशन आगे लिखेंगे तो वहाँ पे ये कंफर्म पता चल जाएगा कि ये जो मदरबोर्ड है ये किसको किसको सपोर्ट करता है, डेल कोर को, i3 को, i5 को, i7 को किसको सपोर्ट करता है, वो सब कंफर्म पता चल जाएगा। तो प्रोसेसर की वजह से भी बीप की प्रॉब्लम आता है, ठीक है। उसके बाद से भी अगर सपोज के प्रोसेसर बिल्कुल सही है, उसी जनरेशन का हमने लगाया है जो कि बोर्ड उसको सपोर्ट करता है, फिर भी बीप आ रहा है, रैम भी ओके है, रैम सेक्शन के कंपोनेंट भी ओके है, फिर भी बीप आ रहा है, तो हमें क्या चेक करना होगा, तो क्लॉक, ये आप देख सकते हैं कि जो है डेस्कटॉप बोर्ड के अंदर जो है आपको क्लॉक आईसी दिखाई देगा, ठीक है, और ये जो है 48 पिन का या 54, 56, 58 पिन का या 64 पिन का होता है। ICS 90% बोर्ड में ICS कंपनी बनाती है, किसी में रियलटेक होता है, नहीं तो ICS ज़्यादातर होता है। तो ये जो है IC अगर ये खराब होगा या इसके पास के जो रजिस्टर खराब होंगे, ठीक है, इसके वजह से भी जो है, जैसे ये IC आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसके वजह से भी अगर ये खराब होता है, इसके पास के रजिस्टर खराब होते हैं, तभी भी जो है बोर्ड के अंदर जो है वो कंटिन्यूसली बीप आता है, या कभी कभी बीप नहीं भी आएगा, अगर बजर नहीं लगा होगा तो उस कंडीशन में डिस्प्ले की प्रॉब्लम आती है, मतलब नो डिस्प्ले की प्रॉब्लम आता है। तो आपको क्या करना है, इसको ड्राई सोल्ड करना, मतलब अच्छी तरह से इसको अच्छी तरह से साफ ऑफ कर देना और हल्का सा थिनर लगा के इसको हीट कर देना है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो जो है बीप की प्रॉब्लम जो है वो क्लॉक आईसी से ही आता है। आजकल जो है जो लेटेस्ट बोर्ड है जिसमें ओनली एक ही चिप आता है, उसके अंदर ही इनबिल्ड होता है ये क्लॉक आईसी। उसके बाद से भी अगर बात करें, अगर फिर भी बीप की साउंड की प्रॉब्लम आता है तो आपको ये कंफर्म करना पड़ेगा कि जो जंपर है बोर्ड के अंदर, जो जंपर लगे होते हैं, वो जंपर जो है प्रॉपर सही से लगा है कि नहीं लगा है। तो वो कंफर्म कैसे करेंगे, ठीक है, जंपर में 3 कनेक्टर होते हैं, ठीक है, 2 में लगा होता है, एक सिंगल होता है जिसमें नहीं लगा होता है। तो आपको जंपर को निकाल के जो है दूसरे और तीसरे पिन पे लगाना है, मतलब जिसमें नहीं लगा है उसमें आपको लगाना है। लगाने के बाद फिर बोर्ड को रिस्टार्ट करेंगे या ऑफ करके ऑन करेंगे। अगर फिर भी प्रॉब्लम सेम आ रहा है तो जिसमें लगा हुआ था पहले डिफ़ॉल्ट उसी में लगा देंगे, ठीक है। तो जंपर के अलावा जो है जंपर की प्रॉब्लम आता है, प्लस सीमोस बैटरी की वजह से भी जो है ये बीप की साउंड की प्रॉब्लम आता है। अगर ये भी ओके है और फिर भी बीप की साउंड की प्रॉब्लम आ रहा है तो हमें अगला स्टेप क्या करना चाहिए, तो अगला स्टेप जो है सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है वो बायोस करप्ट होने के वजह से जो है वो आपकी बीप की प्रॉब्लम आती है, जिसे पुराना ओल्ड पीसी कंप्यूटर हो जाने की वजह से जो है ये अगर बायोस करप्ट हो जाता है तो डिस्प्ले कभी कभी आएगा, कभी कभी नहीं आएगा। ज़्यादातर जो है बोर्ड में जो है बीप की प्रॉब्लम आती है। ये पुराना बायोस है और ये डेस्कटॉप में आपको बायोस मिलेगा, और इस टाइप के जो है 8 पिन का जो लेटेस्ट जो है इस चिप टाइप का जो है इस टाइप का आपको बायोस जो है देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस टाइप से जो है आप कंफर्म कर सकते हैं कि बोर्ड में जो है अगर साउंड की मतलब बजर की बीप की साउंड की प्रॉब्लम आ रहा है तो ये प्रॉब्लम कहाँ पे है, ठीक है। सबसे पहले आपको रैम को चेक करना है, रैम सेक्शन के आसपास के कंपोनेंट जो है वो रजिस्टर चेक कर लेना है, देन सीपीयू को कंफर्म करना है, उसके बाद क्लॉक आईसी को कंफर्म करना है, देन इसके बाद से जंपर वंपर चेक कर लेना, सीमोस बैटरी को चेक कर लेना। उसके बाद से जो है फिर अगर फिर भी सेम प्रॉब्लम है तो बायोस की आपको प्रोग्रामिंग करना पड़ेगा, और बायोस की प्रोग्रामिंग करने के लिए बायोस प्रोग्रामर मशीन आता है उसके थ्रू होगा। नहीं तो आपके पास अगर सेम मॉडल का बोर्ड है या सेम मॉडल का बायोस है तो वो बायोस आप रिप्लेस करके जो है यहाँ पे आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि अगर कंटिन्यूटी बीप आता है या दो से ज़्यादा बीप आता है तो हमें क्या क्या स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। अगर सिंगल बीप आ रहा है तो इसका मतलब बोर्ड में डिस्प्ले ओके है, बोर्ड में डिस्प्ले की प्रॉब्लम नहीं है।
ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अभी तक अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए जो है इसी तरह का जो है वीडियो लाता रहूँगा। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।